तो गाइस, अगर आप भी अपने वीडियोस के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढ के थक गए हो तो ये वीडियो आपके लिए है। बिकॉज इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ 1500 प्लस साउंड इफेक्ट जो कि आज के टाइम पे वायरल है। तो मैं आपको कुछ वायरल साउंड इफेक्ट का प्रीव्यू दिखा देता हूँ। ये सब साउंड इफेक्ट लेने के लिए तुम्हें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नए वीडियो में। गुड बाय।